सर्दी जुखाम नाक बंद इन सब का एक इलाज। वो इलाज क्या है सुनिए, बिल्कुल आसान, घर बैठे आप आसानी से इसे बना सकते हैं। 100 ग्राम बादाम लीजिए, 20 ग्राम काली मिर्च, 50 ग्राम खंड, चीनी नहीं मिलानी। तीनों को मिक्सी में पीस कर रख लें और रात को सोते समय 1 चम्मच खा लें। और रात को सोते समय 3 से 4 बूंद सरसों का तेल नाक में डालें। जब आप सुबह उठेंगे तो आपको पता चल जाएगा इसका चमत्कार। करके देखिए और हमें बताइए कि आपके लिए फ़ायदेमंद कितना हुआ है। जी हाँ, बहुत फ़ायदेमंद है ये, आप करके तो देखिए। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आएगी। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।